गुड मॉर्निंग दोस्तों। तो अनदर डे। आज हम लोगों ने थोड़ा प्लान चेंज किया। पहले हम लोग जा रहे थे मताने बीच में, गैस्पी और क्यूबेक सिटी के, बट हमने कहा बहुत हो गया यार, अब टाउन्स, छोटे छोटे टाउन्स में पक गए, अब अकेले होटल में होते हैं। इस होटल में हम लोग अकेले थे, ओनली गेस्ट्स। पिछले होटल में हम अकेले थे, ओनली गेस्ट्स। तो मैंने कहा बस है, अब हमें प्रॉपर सिटी चाहिए। तो अब हम जा रहे हैं सीधा क्यूबेक सिटी। प्लान मैंने चेंज कर दिया, 2 नाइट्स रुक रहे हैं वहाँ पे और फिर जाएंगे आगे बॉस्टन। और शिवानी यहाँ पे व्यू बाहर देख रही है। सो तैयार होके हम लोग निकल चुके हैं बिफोर लीविंग फॉर क्यूबेक सिटी। सबसे पहले हम लोग पास की रिवर वॉक है उस पे जा रहे हैं। उसकी कुछ हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस भी है। वीडियोस में आप वेदर नहीं फील कर सकते, लेकिन इस टाइम पे आई कैन से कि अभी तक प्लेजेंट था। यहाँ पे ठंडा भी है और विंडी भी है। और पीछे जो आप देख रहे हो वो क्लाउड्स हैं सारे, और माउंटेन्स भी हैं। अच्छी प्रॉपर्टी थी ये होटल देकर, 4 स्टार प्रॉपर्टी है एंड प्रिटी गुड स्पेशियस रूम्स, अच्छी फैसिलिटीज़ थी। सो हम लोग फिलहाल जा रहे हैं बर्थ प्लेस ऑफ कनाडा लैंडमार्क पे। सो हिस्ट्री यहाँ की ये है कि ये एरिया जो था वो फ्रांस ने कंट्रोल किया था, फ्रांस ने डिस्कवर किया था। तो जैकस कार्टर करके एक बंदा था, वो जब आया इस स्पॉट पे आया था 1534 में, और इस स्पॉट पे आके जब उसने डिस्कवर किया कि यहाँ पे अच्छी खासी लैंड है, तो यहाँ पे उसने क्रॉस बनाया था कि दिस बिलोंग्स टू फ्रांस। और जैसे याद आ रहा है ना, हम लोग वहाँ ईंट रखते थे, तो ये हमारी आदत थी, हमारी फितरत आई थिंक उन्होंने ली है या हमने उनकी फितरत ली है। बट ये मेरी है, ये मैंने ईंट यहाँ पे रखी है, मेरी जगह है, ये मेरी सीट है। तो ऐसे ही जैकस कार्टर पैसा आए थे 1534 में, और वहाँ पे उन्होंने अपना क्रॉस लगा दिया, भैया ये तो मेरे राजा की जगह है। तो दैट इज द सिग्निफिकेंस ऑफ दिस टाउन। वो है क्रॉस, जहाँ पे क्या नाम था बंदे का, कार्टियर, जैक कार्टियर आया था और उसने वो फेमस क्रॉस लगाया था। आई थिंक वो जो हट आप देख रहे हो पीछे, वो सिग्निफिकेंस है कि कहाँ पे वो रहा था, कैसे वो रहा था। सबसे मस्त चीज़ यहाँ पे ये है कि आधी रिवर जो है वो फ्रोजन है, पीछे जो देख रहे हो आप वो फ्रोजन है, और आधी रिवर जो है वो मेल्टेड है इधर। और स्नोफॉल शुरू हो गई है, तो हम थोड़ा सा जल्दी करेंगे। Check. And now all of east side checked. All of east side is Now we're checked. towards mid side. Yes, now we are going towards mid of Canada. Not really mid, but in the middle. Yeah. Check the east side now. Check the east side. Yes. So ये वो क्रॉस है पीछे, आइए आपको दिखाते हैं। ये जो आप देख रहे हो, अंदर आइए हम जा सकते हैं। पूरा लिखा हुआ है फ्रेंच में। सो इन नज़ारों के बाद, बर्थमार्क ऑफ कनाडा देखने के बाद, अब हम लोग वापस होटल जा रहे हैं थोड़ा सा रिफ्रेश होने। उसके बाद जर्नी स्टार्ट्स टूवर्ड्स क्यूबेक सिटी। 8.5 घंटे, क्योंकि हम लोग कोस्टल टिप से जा रहे हैं। शिवानी का क्वेश्चन अच्छा था कि इज़ इट सेफ। वेल, सेफ्टी को तो अब हम फिलहाल आई थिंक आई वुडंट से कि इग्नोर करते हुए आए हैं, बट वी नो वी आर इन हैविंग गुड टूल्स, गुड इक्विपमेंट विद अस। गाड़ी हमारी दुरुस्त है, टचवुड, तो वी शुड बी ओके। चीज़ ये है कि रोड की हालत तो है स्नोई, लेकिन लोग फिर भी वॉक कर रहे हैं। और अभी आपको सामने जो दिखेगा वो है कनाडा का सबसे टॉलेस्ट लाइट हाउस। यप, दैट्स द वन।
स्नो चल रही है। Isn't this fun? पूरा पानी इस टाइम पे ऑलमोस्ट फ्रीज होने की कगार पे है। बहुत तेज हवा भी चल रही है। बहुत मजा। हाथ फ्रोजन हो चुके हैं पर लाइट हाउस बहुत ही कमाल का है। वापस मैं भाग रहा हूँ गाड़ी पे, ज़्यादा शॉट्स ले नहीं सकता पर व्यू भी बहुत अमेजिंग है। मुझे थोड़ा टेढ़ा होके बात करनी पड़ रही है क्योंकि स्नो मेरे मुंह पे बहुत तेज तेज पड़ रही है, बट जो भी है बहुत अमेजिंग चीज़ है ये। चलते वापस फटाफट गाड़ी में, सब कुछ बंद है यहाँ पे। लेट्स गो। लाइट हाउस चेक। Knowledge lighthouse behind the mountain. स्पेशली मैं रुका हूँ इस व्यू को दिखाने के लिए क्योंकि आप ये व्यू देखिए कितना प्यारा व्यू है ये। हाईवे 101 को तो आप भूल जाओगे ऐसा व्यू देखने के बाद। शिवानी को लगा वो जो आगे रोड जा रही है वो स्कीइंग एरिया है, बट एक्चुअली हम लोग उस रोड के ऊपर जा रहे हैं। ये वाला व्यू देखो, गाड़ियां पार्क्ड है, व्यू कितना प्यारा है। सोच रहा था कि अब नॉन स्टॉप चलाएंगे गाड़ी और बिल्कुल नहीं रुकेंगे, बट क्या करें, व्यू ऐसा आता है कि मन नहीं करता। The road, I just got an awesome vibe, striking the winner post now. Liberty's on my mind. We've taken off, we've left the ground. You gotta understand that we get one chance, one chance. You will never regret the things that we'll do. 'Cause तो पीछे क्या है? टिम हॉर्टन। टिम हॉर्टन माने हम लोग ले रहे हैं छोटा सा ब्रेक और चाय पियेंगे, थोड़ा रेस्ट रूम वगैरह जाएंगे, रिलैक्स होंगे और फिर कंटिन्यू करेंगे। अभी भी 5 घंटे का रास्ता और रहता है क्यूबेक सिटी। ठीक है, 2.5 घंटे कवर हो गए, 1/3 2/3 रिमेनिंग कर लेंगे, कोई बात नहीं। उसके बाद 2 दिन वहीं पे आराम है, फिर अपने घर वापस। Last city of vacation. लेट्स गो, चलो लेट्स गो। आशी लेट्स गो, लेट्स गो। 9 घंटे की ड्राइविंग के बाद फाइनली जो आप आगे लाइटें देख रहे हो, मतलब क्यूबेक सिटी हम लोग पहुंच चुके हैं। हिम्मत है यार तुम्हारी, इतने घंटे ड्राइव करना। क्यों, तूने भी तो 1.5 घंटा की है। 1.5 घंटा भी नहीं करी, हाँ 1 घंटा भी नहीं करी मैंने तो। तो यार फाइनली एंटर कर दिया है और शुरू करते हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ से। तो इस टाइम पे क्यूबेक एंटर कर चुके हैं हम लोग और मास्क पहले उतार देते हैं ताकि आप शक्ल देख लो। तो इस टाइम पे हम लोग क्यूबेक एंटर कर चुके हैं और क्यूबेक एंटर करते ही हमारी सबसे फेवरेट चीज़ क्यूबेक की वो है आइसक्रीम। और कौन सी आइसक्रीम? स्पेसिफिकली ये वाली चॉकलेट्स फेवारिस आइसक्रीम। इसकी डिप आइसक्रीम होती है, वनीला आइसक्रीम को ये लोग डिप करते हैं फ्लेवर्स में। और लास्ट टाइम जब हम क्यूबेक आए थे, और अगर आप हमारी वीडियोस देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि हम लोग कितने दीवाने हैं इस आइसक्रीम के। मिलता है, काफ़ी चॉकलेट्स की वैरायटी है। Cookies and cream. No, this fits it. But last time you had a dark chocolate, Anish. Thank you. ये लो जी आपकी क्यूबेक स्पेशल आइसक्रीम। क्या हुआ? जैसे कहते हैं जन्नत, इसे कहते हैं आइसक्रीम, ड्रिप्ड आइसक्रीम। वो नहीं थे वहाँ खाई थी हमने। सो फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं अपनी फेवरेट जगह पे क्यूबेक सिटी में, मैरियट डाउनटाउन। दिस इज द ओल्ड सिटी। आशी प्रेस द बटन। This one.
समर में तो आपको दिखाया था कि ये एरिया कितना क्राउडेड, म्यूज़िक हर जगह बज रहा होता है, और अब आपको अब दिखाते हैं कि कैसा। ये देखो बिल्कुल खाली रोड, थोड़ी स्लिपरी भी है। अनबिलीवेबल लगता है ना, एकदम खाली है। कितना क्राउडेड, कितना शोर, पैर रखने की जगह नहीं होती थी। हाँ। और अब देखो, अब यहाँ से बसेस जा रहे हैं, नहीं तो समझ में तो रास्ता बंद कर रास्ता ही बंद होता है, राइट। स्ट्रीट बंद होती है वाली। ट्रू। लाइव न्यूज़ है, गलत देखो, एकदम शांति। चलो दोनों बच्चे लड़ते हैं, मैं। ये देखो इस लड़की की खुशी। क्या कर रही है आशी? Mama, no, what do we? Papa vlog. Papa vlog. Papa vlog. What do you want to I watch? want to watch Tato. I want to watch Papa vlog. सो भूखे शेरों की तरह खाने पे टूट पड़े हैं। बट इसकी स्टोरी ये है कि 10 बजे यहाँ कर्फ्यू हो जाता है, और हमने 9:30 बजे जिन इंडियन रेस्टोरेंट्स में खाना ऑर्डर किया, सब ने ऑर्डर ले लिया, फिर कैंसिल करना शुरू कर दिया। तो फाइनली जाके एक मैक्सिकन रेस्टोरेंट में हमें ये ऑर्डर सक्सेसफुली मिल गया। तो आइए और खाइए हमारे साथ मैक्सिकन खाना। कल टाइमली करेंगे, कल इंडियन खाएंगे। Canada. दो